दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप नोटिफिकेशन साउंड को कैसे म्यूट कर सकते हैं। सबसे पहले कि आप एरो देख रहे होंगे ऊपर से सेटिंग में से ये मेन्यू ऊपर से ये नीचे लेके आएंगे। उसके बाद ये नोटिफिकेशन के ऊपर आप क्लिक करेंगे म्यूट नोटिफिकेशन को ऑप्शन, आपका नोटिफिकेशन साउंड ऑफ हो जाएगा। शुक्रिया।